तो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक जैन हमारी यूट्यूब चैनल इंजीनियर्स टेक्नोलॉजी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं दुकान की सफाई कर रहा था तो मुझे ये सफाई में ये मिला। मैंने इसको जब चेक किया तो ये ख़राब था। ख़राबी का कारण ढूंढा तो पता चला ये स्विच ख़राब था। हमारे घरों में, ऑफिसेज में, सब काफ़ी जगह ये आपको देखने को मिल जाएगा। ये मल्टी पावर स्ट्रिप कंप्यूटर में और भी आपके घरेलू काम में काम आता है। स्विच ख़राब हो जाता है तो हम इसे फेंक देते हैं। फ्रेंड्स, फेंकना नहीं है, मात्र 10 रुपये का स्विच आता है, हम इसको चेंज कर सकते हैं। चेंज करने का सिंपल तरीका है, ये बिल्कुल सिंपल तरीका है। हम इसको यहाँ से इस तरीके से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये बाहर आ चुका है। पता चला ये दो तार यहाँ पे सोल्ड है। हम इसे आयरन के माध्यम से इसको डिसोल्ड कर लेते हैं। डिसोल्ड नहीं हो रहा है तो हम इसे कट कर देते हैं, इधर से भी और इधर से भी। ये ख़राब स्विच यहाँ पे हटा दिया हमने, और ये तार सही है और ये थोड़ा सा ख़राब हो गया है तो हम इसको चेंज कर देते हैं। ये हमने यहाँ से चेंज कर दिया है और ये थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट लेंगे हम। इन तारों पर थोड़ा सा पेस्ट लगा देते हैं और पेस्ट लगाने से क्या होता है फ्रेंड्स कि थोड़ी सोल्डरिंग हमारी अच्छी हो जाती है और तारों पे अगर कोई कार्बन लगा हुआ होता है तो हट जाता है। तो हम थोड़ा सा सोल्डरिंग वायर लेंगे, ये हमने वायर लिया और थोड़ा सा यहाँ पर वायर लगा देंगे ताकि हमारी सोल्डरिंग अच्छी हो सके। यहाँ पे भी हम वायर लगा देंगे और यहाँ पे भी हम थोड़ा सा सोल्डरिंग वायर लगा देंगे। ये हमने इनको सोल्डरिंग पिला दी है। अब हम यहाँ पे ये स्विच लेंगे और इस स्विच का एक तार हम पहले यहाँ पे भी थोड़ा सा सोल्डरिंग पिला देंगे इसको ताकि हमारा काम इजी हो जाए। और यहाँ पे भी थोड़ा सोल्डरिंग पिला देते हैं इसको। हम यहाँ पे ये तार लेंगे और ये यहाँ पे लगा देंगे और सोल्डरिंग वायर से हम यहाँ पे सोल्ड कर देते हैं इसको। ये हमने यहाँ सोल्ड कर दिया और थोड़ा सा सोल्डर पिला दो इसको। हाँ, दूसरा तार लेंगे हम और इसको यहाँ पे हम सोल्ड कर देते हैं। दोनों तारों को सोल्ड करना है और ये भी हमने सोल्ड कर दिया। ये देखिए फ्रेंड्स, तैयार है और हम इसको अब यहाँ पे दबा देंगे। ये तैयार हो गया। ये हमारा मल्टी पावर मल्टी स्ट्रिप तैयार है। मात्र 10 रुपये में हमारी 250 रुपये की चीज़ बन कर के वापस रेडी हो गई है, वर्किंग के लिए काम आ गई है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये बंद, ये चालू। इसी तरीके से आपके घर में अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक का छोटा मोटा पार्ट ख़राब हो जाता है, उसे फेंकिए मत, खोल के एक बार देख लीजिए, हो सकता है कि छोटा सा स्विच बदलने से वो सही हो जाए। और ये फ्यूज है, ज़्यादातर या तो ये फ्यूज ख़राब होता है और या फिर फ्यूज 10 रुपये का मिलता है, स्विच 10 रुपये का मिलता है और आपके घर में ये पावर मल्टी स्ट्रिप रिपेयर हो जाएगी। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आपने इसको देख के रिपेयर किया कि नहीं किया ये भी बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।